दोस्तों, इस छोटे बच्चे की बॉल खेलते खेलते इस गाड़ी के नीचे आ जाती है और बच्चा अपनी बॉल को निकालने के लिए गाड़ी के नीचे घुस जाता है और वहाँ यह डॉग बच्चे को नीचे देख गाड़ी के ड्राइवर को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ड्राइवर उसे भगा देता है। फिर यह डॉगी गाड़ी के ऊपर चढ़ जाता है। यह देखकर ड्राइवर को गुस्सा आता है और बाहर निकलता है उसे देखने से पहले। मैं हूँ हर हर महादेव शिव शंभू। ए वीडियो जो कोई भी भक्त देखता है उनका माता पिता का उम्र बढ़ेगा। जो भी सब्सक्राइब लाइक और शेयर करेगा, मैं देखूंगा कितने लोग पूजा करते मुझे। फिर उसकी नजर उस बच्चे पर पड़ती और बच्चे को बाहर निकालने के बाद उसकी बॉल उसे देता है और बच्चा सुरक्षित बच जाता है।